कि तुम्हें हुस्न पर दस तरस है मोहब्बत मोहब्बत बड़ा जानते हो, कि तुम्हें हुस्न पर दस तरस है मोहब्बत मोहब्बत बड़ा जानते हो, तो फिर ये बताओ तुम उसकी आंखों के बारे में क्या जानते हो। कि तुम्हें हुस्न पर दस तरस है मोहब्बत मोहब्बत बड़ा जानते हो, तो फिर ये बताओ तुम उसकी आंखों के बारे में क्या जानते हो। ये जोग्राफियाँ, फलसफा, साइकोलॉजी, साइंस, रियाजी वगैरह, ये सब जानना भी अहम है, मगर उसके घर का पता जानते हो। एक बहुत ही नाजुक सा शेर है कि पूछा अगर किसी ने तो अपने जख्म दिखा दिए मैंने, कि पूछा अगर किसी ने तो अपने जख्म दिखा दिए मैंने, जो लिखे थे खत तेरे नाम वो जला दिए मैंने। कि पूछा अगर किसी ने तो अपने जख्म दिखा दिए मैंने, जो लिखे थे खत तेरे नाम वो जला दिए मैंने, और तुझे भुलाने की जहमत अकेले नहीं उठा सकता मैं अब। कि तुझे भुलाने की जहमत अकेले नहीं उठा सकता मैं अब, बेहतर है तेरी यादों को भुलाने के लिए मजदूर लगा दिए मैंने। एक गज़ल है, गज़ल के तीन शेर हैं और आप सभी रिलेट कर पाएंगे शायद उससे, कि उसकी बाहों की गिरफ्त अच्छी लगने लगी है मुझे, कि उसकी बाहों की गिरफ्त अच्छी लगने लगी है मुझे, एक लड़की आई है शहर में जो अच्छी लगने लगी है मुझे। कि उसकी बाहों की गिरफ्त अच्छी लगने लगी है मुझे, एक लड़की आई है शहर में जो अच्छी लगने लगी है मुझे, और उसे भूलने में मसला ये है कान्हा भाई, कि उसे भूलने में मसला ये है जनाब, अब हर लड़की में वो दिखने लगी है मुझे। और लास्ट का शेर है इसका कि बहुत ज़्यादा मेकअप की ज़रूरत नहीं है उसे, कि बहुत ज़्यादा मेकअप की ज़रूरत नहीं है उसे, हल्के से काजल में ही कयामत लगने लगी है। ये माँ के ऊपर है, थोड़ा सा सेंसिटिव सा शेर है, कि किसी ने यहाँ लिखा किसी ने वहाँ लिखा, किसी ने खुद को लिखा किसी ने जहाँ लिखा, कि किसी ने यहाँ लिखा किसी ने वहाँ लिखा, किसी ने खुद को लिखा किसी ने जहाँ लिखा, और लिखना तो मैं भी बहुत कुछ चाहता था मगर मेरी कलम ने हर बार सिर्फ माँ लिखा। एक गज़ल है, गज़ल के तीन चार शेर, मतला और शेर देखिएगा, कि इश्क की गलियों से शोर आ रहा है मोहब्बत महबूब के दिल में भी अब कोई चोर आ रहा है, कि इश्क की गलियों से शोर आ रहा है महबूब के दिल में भी अब कोई चोर आ रहा है, और मुसलसल एक अरसे की तरह मैं उसके दिल से निकला हूँ, कि मुसलसल एक अरसे की तरह मैं उसके दिल से निकला हूँ, लगता है अब रकीब की मोहब्बतों का दौर आ रहा है। और शेर देखिएगा कि मेरे लबों से लबों को लगा कर उसने बस इतना कहा, कि मेरे लबों से लबों को लगा कर उसने बस इतना कहा, निकल जाओ मेरे दिल से यहाँ अब कोई और आ रहा है। लास्ट का शेर है ये, कान्हा भाई को नजर करता हूँ ये शेर, कि वो मेरे पास से निकली किसी अजनबी की तरह, लाइन देखिएगा, कि वो मेरे पास से निकली किसी अजनबी की तरह, कोई बोलो उसे संभाले अपना दुपट्टा जो मेरी ओर आ रहा है। कि एक रोज सोचा मैंने तुझे भुला के खुद को संवार लूंगा मैं, कि एक रोज सोचा मैंने तुझे भुला के खुद को संवार लूंगा मैं, तेरे प्यार का ये जो नशा चढ़ा है इसे उतार लूंगा मैं, कि एक रोज सोचा मैंने तुझे भुला के खुद को संवार लूंगा मैं, तेरे प्यार का नशा जो चढ़ा है उसे उतार लूंगा मैं, फिर सोचता हूँ जवानी तो गिरवी रख ही चुका हूँ तेरे इंतजार में, अब तेरी यादों को मिटाकर भी कौन सा तीर मार लूंगा मैं। एक गजल है ये, मतलब पर्सनली मेरे दिल के बहुत करीब है, तो लाइन देखिएगा, कि कौन सी नई बात है जो वो बेवफा निकली मेरे दर्द की फिर ना कोई दवा निकली, कि कौन सी नई बात है जो वो बेवफा निकली मेरे दर्द की फिर ना कोई दवा निकली, और उस कमबख्त की यादें ही तो थी वो, कि उस कमबख्त की यादें ही तो थी वो जो मेरे सीने से गोली की तरह निकली, और जीना तक भूल जाया करता था मैं अक्सर, कि जीना तक भूल जाया करता था मैं अक्सर, मेरी गली से वो जितनी मर्तबा निकली। लाइन देखिएगा, लाइन देखिएगा, कि अखबारों की सुर्खियों में बस मेरा ही नाम था, अखबारों की सुर्खियों में बस मेरा ही नाम था, मेरे मरने की खबर जिस सुबह निकली, और इश्क का आलम कुछ इस कदर था जनाब, इश्क का आलम कुछ इस कदर था जनाब,
मुझे जन्नत नसीब हो मेरे रकीब की भी यही दुआ निकली। और गजल का लास्ट शेर है ये, मैं मोहित भाई को नजर करना चाहूंगा कि तफ्तीश करने वालों को कहते सुना गया है, कि तफ्तीश करने वालों को कहते सुना गया है मेरी कातिल ही मेरी गजल लिखने की वजह निकली। ये तो काफिर लोग हैं जनाब बस आशिकों की कब्र पे जाते हैं, कि ये तो काफिर लोग हैं जनाब बस आशिकों की कब्र पे जाते हैं, कोई दिल में जाने का पूछे तो बस गलत रास्ता बताते हैं। कि ये तो काफिर लोग हैं जनाब बस आशिकों की कब्र पे जाते हैं, कोई दिल में जाने का पूछे तो बस गलत रास्ता बताते हैं। और हमने भी मोहब्बत की है कोई हमसे भी पूछो, कि हमने भी मोहब्बत की है कोई हमसे भी पूछो, ये मोहब्बत इतनी भी हसीन नहीं जितनी ये शायर लोग बताते हैं। तो कि जिंदगी कितनी कट गई है कितनी बाकी है तेरे दिए जख्मों के निशान अभी बाकी, कि जिंदगी कितनी कट गई कितनी बाकी है तेरे दिए जख्मों के निशान अभी बाकी हैं, और इश्क अधूरा रहा मेरा तो क्या गम, कि इश्क अधूरा रहा मेरा तो क्या गम अभी तेरी असलियत बताना बाकी है, कि इश्क अधूरा रहा मेरा तो क्या गम अभी तेरी असलियत बताना बाकी है। और तेरा मुझे छोड़ के जाना लाजमी हो गया था शायद, कि तेरा मुझे छोड़ के जाना लाजमी हो गया था शायद, भूल मत अभी मेरा छोड़ के जाना बाकी है, कि तेरा मुझे छोड़ के जाना लाजमी हो गया था शायद, भूल मत अभी मेरा छोड़ के जाना बाकी है। और लास्ट का शेर है, ध्यान दीजिएगा, कि कौन सी मोहब्बत का दिलासा दिया होगा उसने, कि कौन सी मोहब्बत का दिलासा दिया होगा उसने मेरे रकीब से मेरे कुछ सवालात बाकी है।